दरिया का भी फुल व्यू चेक करवा दूँ जी मैं। ये है जी दरिया। जब पिछले दिनों में पानी आया तो यहाँ पर भी सारा पानी पानी था, तो अभी अल्लाह पाक का शुक्र है कि पानी कम है जी। तो गाड़ी को टायर्स बिल्कुल नए लगे हुए हैं, ब्रांड न्यू टायर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज के एक ब्रांड न्यू व्लॉग में आप सबका वेलकम। तो जैसा कि जी आप तमाम व्यूअर्स ने मेरा जो है नया घर है उसका व्लॉग देख लिया है, उसका मैंने आप तमाम व्यूअर्स को फुल टूर करवा दिया। तो मैं लेकर आया हूँ जी नई गाड़ी। तो जब गाड़ी लेने गया था तब तो मैं व्लॉग नहीं बना पाया, तो आज आप तमाम व्यूअर्स को करवाते हैं जी गाड़ी का एक टूर और आपको दिखाते हैं कि मैंने कौन सी गाड़ी ली है। अगर आपने मेरे चैनल मुबशिर खोड़ी ब्लॉग्स को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर किया करें। तो चलिए जी व्यूअर्स, अभी चलते हैं, कोई जगह देखते हैं ज़बरदस्त सी जहाँ पर रोक कर फिर आप तमाम व्यूअर्स को जो है जी वो आज गाड़ी का फुल टूर करवाते हैं और दिखाते हैं कि मैंने नई गाड़ी कौन सी ली है। तो जी व्यूअर्स, ये है जी मेरी नई गाड़ी माशाल्लाह जी, टोयोटा करोला GLI 2017 मॉडल है। सबसे पहले मैं आप तमाम व्यूअर्स को गाड़ी की जी फ्रंट लुक चेक करवा दूं। गाड़ी ब्लैक कलर में और इस्लामाबाद का नंबर है, जेनवन शेप में है जी। और अभी तक ये फेस लिफ्ट वगैरह नहीं हुई है। जैसा कि आप तमाम व्यूअर्स ने हमाद भाई की गाड़ी देखी थी, वो फेस लिफ्ट हुई हुई है। तो इसके अभी तक जो है जी वो लाइट्स और बम्पर्स वगैरह सारा कुछ वो जेनवन ही लगा हुआ है। आप सारा पहले फ्रंट से गाड़ी चेक कर लें, फिर आप तमाम व्यूअर्स को गाड़ी का आज मुकम्मल व्यू चेक करवाते हैं जी। गाड़ी के बानट पर ये एक छोटा सा स्क्रैच है जिसमें कलम लगी हुई है, बाकी कोई टचिंग वगैरह नहीं है। अभी गाड़ी स्टार्ट खड़ी है और बिल्कुल स्मूथ है। तो अभी सबसे पहले जी आपको गाड़ी का इंजन वगैरह चेक करवाते हैं बानट ओपन करके। तो ये है जी इस गाड़ी का इंजन, बिल्कुल स्मूथ है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं बॉटल वगैरह से। तो गाड़ी जो है वो अभी तक बहुत कम यूज़ हुई है। गाड़ी अभी गंदी बहुत ज़्यादा है, इंजन वगैरह इसका गंदा है, लेकिन मैंने कहा चलें आप तमाम व्यूअर्स को आज गाड़ी का शॉर्ट सा टूर करवाते हैं। अभी चलते हैं जी गाड़ी की राइट साइड पर। गाड़ी के बॉनेट पर सिर्फ एक ये फ्रंट पर स्क्रैच है, बाकी किसी किस्म का कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है। आप देख सकते हैं गाड़ी बिल्कुल साफ़ है, ना कोई डेंट है। अभी टायर्स की अगर बात की जाए जी तो गाड़ी को टायर्स बिल्कुल नए लगे हुए हैं, ब्रांड न्यू टायर्स हैं। चाइना के टायर्स हैं लेकिन ये है कि बिल्कुल ब्रांड न्यू है। और इस साइड से भी आप चेक कर सकते हैं जी गाड़ी की फुल लुक जो है जी बिल्कुल साफ़ है, कहीं पर कोई स्क्रैच नहीं है, कोई डेंट वगैरह नहीं है। ये इस डोर की यहाँ से थोड़ी सी ड्राई डेंटिंग हुई है, लेकिन वो भी नहीं समझ आती है कि ड्राई डेंट निकला हुआ है या नहीं। बहुत गौर से देखे तब समझ आती है। अभी चलते हैं जी बैक डोर पर। बैक डोर भी बिल्कुल साफ़ है। इस पर एक ये है जी स्क्रैच है, आपको वीडियो में नज़र आ रहा होगा, ये एक स्क्रैच है इस डोर पर। ये है जी गाड़ी का बैक फेंडर, इस पर भी ये दो छोटे छोटे से स्क्रैचेस हैं। पिछले टायर भी जो है वो बिल्कुल नई कंडीशन में है। इस साइड से मैं आप तमाम व्यूअर्स को गाड़ी की जी फुल लुक दिखा दूँ तो आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल साफ़ है। अभी चलते हैं जी बैक साइड की तरफ। बैक साइड वाला जो बम्पर है वो भी गाड़ी का अभी तक जेनवन पेंट में है जी। और गाड़ी में जो टचिंग है वो सिर्फ और सिर्फ जो फ्रंट बम्पर है उस पर है, बाकी उसके अलावा कहीं पर कोई टचिंग नहीं है। स्क्रैचेस वगैरह हैं हल्के फुल्के छोटे मोटे, लेकिन बाकी ये है कि कोई उस तरह का बड़ा स्क्रैच नहीं है, ना ही कोई उस तरह का मेन डेंट वगैरह है और ना ही कहीं टचिंग है। इस साइड से भी मैं आपको जी सारा दिखा दूँ। टायर्स जैसा कि मैंने आप तमाम व्यूअर्स को बताया जी कि चारों गाड़ी को बिल्कुल नए टायर्स हैं। इस गाड़ी में जो जेनवन रिम्स लग कर आते हैं वही रिम है, अलाय रिम्स वगैरह नहीं लगे हुए हैं। और उनके ऊपर ये व्हील कप लगे हुए हैं, रिम्स के ऊपर सिंपल रिम है। इस साइड से भी मैं आपको फुल लुक चेक करवा दूं जी गाड़ी की। और तो मुझे कोई जगह नहीं मिल रही थी तो फिर मैं यहाँ पर आया हूँ जी दरिया के पास।
यहाँ पर इन दिनों आना तो ख़तरनाक है, लेकिन अभी और जगह कोई नहीं थी, तो मैंने कहा चलें जी वहीं जाकर आप व्यूअर्स को गाड़ी जो है जी वो चेक करवाते हैं। लेफ़्ट साइड का बैक डोर आप चेक कर सकते हैं जी। इस पर ये हल्के से 2 स्क्रैचेस हैं छोटे छोटे, और ये जो है जी एल्फी के निशान है, क्योंकि यहाँ पर कोई रबड़ वगैरह लगी रही हैं तो उनके कोई दाग हैं यहाँ पर। ये लेफ़्ट साइड के बैक डोर पर है। बाकी मैं आपको गाड़ी का छत भी चेक करवा देता हूँ, बिल्कुल साफ़ छत है, कोई डेंट नहीं है छत पर, कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है। सारा आप चेक कर सकते हैं जी, गाड़ी की इस साइड से भी फुल लो। फ्रंट डोर भी मैं आप तमाम व्यूअर्स को दिखा दूं जी, तो आप चेक कर सकते हैं। फ्रंट डोर भी जो है जी वो बिल्कुल साफ़ कंडीशन में है, इस पर भी कोई डेंट वगैरह या कोई स्क्रैच नहीं है। और ये है जी फ्रंट फेंडर, इस पर भी किसी किस्म का कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है, कोई डेंट वगैरह नहीं है। रिम्स गाड़ी को बिल्कुल सिंपल लगे हुए हैं, टायर्स ब्रांड न्यू है, इंजन एसी हीटर हर चीज़ जो है जी वो माशाल्लाह परफेक्ट वर्किंग में। तो ये एक लेडीज़ थी जी, आर्मी में थी, तो उनके ये अभी तक स्टिकर वगैरह लगे हुए हैं, ये मैंने कोई नहीं उतारे। अभी जी मैं आपको गाड़ी का एक 360 व्यू चेक करवाता हूँ जी, फुल व्यू जिसे कहते हैं। तो ये है जी गाड़ी का फुल व्यू, साथ में थोड़ा सा आपको दरिया का भी फुल व्यू चेक करवा दूँ जी मैं। ये है जी दरिया, जब पिछले दिनों में पानी आया तो यहाँ पर भी सारा पानी पानी था, तो अभी अल्लाह पाक का शुक्र है कि पानी कम है। तो अभी चलते हैं जी गाड़ी की तरफ, आप देख सकते हैं गाड़ी की फुल लुक सारी मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद फिर गाड़ी में गाड़ी की डिग्गी और गाड़ी का इंटीरियर भी आप व्यूअर्स को चेक करवाते हैं। पहले आप बाहर से सारी देख लें गाड़ी। बाहर से आपने जी गाड़ी का फुल व्यू देख लिया, अभी चलते हैं जी गाड़ी के अंदर। आप तमाम व्यूअर्स को गाड़ी अभी जो है जी वो स्टार्ट है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, मैंने एसी लगाया हुआ है। तो अंदर से भी मैं आपको गाड़ी की फुल लुक दिखा दूं जी, बिल्कुल साफ़ है अंदर, किसी प्लास्टिक पर कहीं पर कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है। यहाँ से आप सारी गाड़ी की जो है जी वो लुक चेक कर सकते हैं कि गाड़ी कितनी कम इस्तेमाल हुई है। अंदर से भी आपको गाड़ी की फुल लुक दिखाते हैं जी। इंटीरियर भी आप देख सकते हैं, जेन्युइन सीट्स हैं, सीट्स पर कोई अभी तक लेदर वाले वो जो कवर लगते हैं आफ्टर मार्केट वो नहीं लगे हुए हैं। ये अंदर से आप चेक कर सकते हैं जी। गाड़ी में जी पहले जो है जी नॉर्मल जो कंपनी से स्पीकर वगैरह ला कर आते हैं वो लगे हुए थे। ये जो एंड्रॉइड पैनल है ये पहले का लगा हुआ था, जब मैंने लिया तो इसके जो स्पीकर्स वगैरह थे वो बिल्कुल नॉर्मल से थे, तो फिर मैंने ये इसमें कंपोनेंट्स वगैरह लगवाए हैं। लगवाए क्या है, खुद ही लगाए हैं, हर्ट्स कंपनी के मेरे पास पड़े हुए थे, फ्रंट दरवाज़ों में वो लगाए हैं, साथ उनके ट्यूटर से तो वो इधर पिलर के साथ लगाए हैं। और बाकी ये नीचे फ्लोर मैटिंग वगैरह करवाई है, रैक्सीन ये नहीं डली हुई थी, क्योंकि कारपेट जो है वो बहुत जल्दी गंदी हो जाती है, तो फिर इसलिए मैंने ये इसके नीचे रैक्सीन डलवा दी थी। तो अभी आपको बैक से भी गाड़ी का फुल व्यू दिखाते हैं जी, बैक सीट्स वगैरह भी चेक करवा दूँ मैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल जेन्युइन सीट्स हैं, कहीं से कोई सीट ख़राब नहीं है, गंदी नहीं है, बिल्कुल साफ़ है। अंदर से आप सारी गाड़ी चेक कर सकते हैं, पिलर्स वगैरह हर चीज़, गाड़ी की कोई भी सील वगैरह जो है जी वो डैमेज नहीं है। अभी चलते हैं जी डिग्गी में आप व्यूअर्स को लेकर, डिग्गी का आपको व्यू चेक करवाते हैं और उसके बाद फिर व्लॉग को करते हैं एंड, क्योंकि आज की ये वीडियो जो है जी वो बहुत ज़्यादा लंबी होती जा रही है। तो ये था जी मेरे पास वूफर पड़ा हुआ था, तो ये मैंने लगाया है। उसके बाद मैं आपको दिखा दूं, ये 2 एम्पलीफायर लगाए हैं इसमें, अभी एक वूफर इंशाल्लाह और लगाना है, तो वो भी पड़ा है। सिर्फ उसका ये है कि बॉक्स वगैरह बनवा के 2 इकट्ठे जिसमें लग जाए। ये नीचे मैंने कंबल रखा हुआ है ताकि नीचे से गाड़ी की डिग्गी ना ख़राब हो।
नीचे से भी मैं आपको दिखा दूं जी डिग्गी की कंडीशन। अभी ये वूफर लगा हुआ है जिस वजह से ये नीचे से मैट जो है वो हट नहीं सकता है। नीचे से भी आप देख सकते हैं डिग्गी जो है वो गाड़ी की बिल्कुल साफ़ है। अंदर ये इसका इधर डिग्गी के अंदर मैट लगा हुआ है। तो अभी जी व्यूअर्स गर्मी भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, तो आज के इस व्लॉग को करते हैं एंड। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम व्यूअर्स को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट्स और शेयर ज़रूर किया करें, और साथ ही चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नया आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आज के लिए दीजिए इजाज़त, मिलते हैं आप तमाम व्यूअर्स से एक अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।